जंगल में बादलों की गदगदाहट सुनाई देने लगी थी। बारिश का मौसम पास आ रहा था और हर चिड़िया अपने घोंसले को मजबूत करने में लगी थी। टहनियाँ जोड़कर और पत्तों से छत बनाकर सब अपने घर को सुरक्षित कर रहे थे। हवा में नमी और मिट्टी की सौंधी खुशबू थी जो जंगल को नई जान दे रही थी। मेरे नन्हे बच्चे छोटे हैं, छोटू, मोटू और गोलू। उन्हें तो बस खेलना है, सारा काम मुझ पर है। माँ, हम भी मदद करना चाहते हैं, लेकिन ये टहनियाँ भारी हैं। तुम मेरी जान हो, बस सुरक्षित रहो, माँ सब संभाल लेंगी। टूनी दिन रात मेहनत कर रही थी, लेकिन उसकी आंखों में थकान साफ दिख रही थी। हवा में नमी बढ़ रही थी और कहीं दूर एक अजीब साया मंडरा रहा था जिसे उसने अभी तक नहीं देखा। टूनी, बारिश जल्दी आएगी, क्या तुम तैयार हो? कोशिश कर रही हूँ चिंटू, मेरे बच्चे मेरी ताकत हैं। लेकिन क्या टूनी की मेहनत उस आने वाली तूफानी रात को झेल पाएगी? जंगल में कुछ अजीब होने वाला था। अगली सुबह टूनी की मेहनत रंग लाई, लेकिन उसकी थकान उसे अंदर तक कमजोर कर रही थी। उसका शरीर कांप रहा था और सर भारी हो गया था। बच्चों की चहक अब उसे परेशान कर रही थी, जैसे हर आवाज उसके दिल पर बोझ बन रही हो। मेरे बच्चे, माँ को थोड़ा आराम चाहिए, लेकिन तुम भूखे ना रहो। माँ, तू ठीक नहीं लग रही, हम क्या करें? कोई हमारी मदद को नहीं आएगा। माँ, तू उठ, वरना हम अकेले डर जाएंगे। टूनी की आंखें बंद होने लगी और उसके पंख ढीले पड़ गए। बच्चों की पुकार हवा में गूंज रही थी, लेकिन जंगल चुप था। उनकी नन्ही आंखों में डर और तकलीफ साफ दिख रही थी, जैसे वे माँ को खोने के डर में हो। मेरे बच्चे, माफ करो, माँ अब कमजोर हो गई। तभी एक मीठी चहचहाहट सुनाई दी। रानी चिड़िया, जंगल की खूबसूरत और समझदार रानी, पास की डाल पर बैठी थी, लेकिन वो अभी चुप थी। क्या कोई उम्मीद बचेगी? बच्चों के रोने की आवाज जंगल में फैल गई और मिट्टू तोता अपने रंग बिरंगे पंखों के साथ वहां पहुंचा। उसकी चंचल आंखें टूनी को देखकर गंभीर हो गई। अरे ये क्या टूनी, तू तो मेरे मजाक का जवाब भी नहीं दे रही। बच्चों, रो मत, मिट्टू चाचा आ गया है। चाचा, माँ बीमार है, हमें कोई जड़ी चाहिए। चिंता मत करो, मैं जंगल का सबसे तेज उड़ने वाला हूँ। रानी चिड़िया से जड़ी लेकर आता हूँ। मिट्टू तेजी से उड़ा और रानी चिड़िया से मिला। उसकी गुलाबी चमक और नरम आवाज ने मिट्टू को राह दिखाई। ये जड़ी टूनी को ठीक करेगी, लेकिन उसे आराम चाहिए। जड़ी लाया, माँ ठीक होगी। मिट्टू का जादू अच्छा होगा। मिट्टू जड़ी लेकर लौटा और टूनी ने उसे खाया। उसकी सांसें धीरे धीरे ठीक होने लगी, लेकिन क्या ये शांति लंबे समय तक रहेगी? टूनी ठीक हो गई, लेकिन जंगल में बादल जोर से गरजने लगे। बारिश की पहली बूंदें पत्तों पर गिरी और हवा में ठंडक फैल गई। घोंसला मजबूत था, लेकिन दाना खत्म हो गया था। जंगल की हर डाल पर बूंदों की टपकन सुनाई दे रही थी। मेरे बच्चे भूखे हैं, बारिश रुकने का इंतजार नहीं कर सकते। माँ, हमें भूख लगी है, कब तक इंतजार करें? क्या बारिश दाना बनाएगी? मैं दाना लाऊंगी, तुम सब घोंसले में रहो। टूनी बारिश में उड़ी, लेकिन उसकी आंखों में अपने बच्चों की भूख का डर था। रानी चिड़िया ने उसे आशीर्वाद दिया। सावधान रहो टूनी, जंगल में कुछ अजीब साया घूम रहा है। तभी हवा में एक काली हंसी सुनाई दी। कालिया और गौरी कहीं छिपे थे और उनकी चाल अभी शुरू होने वाली थी। क्या टूनी इस बारिश में सुरक्षित रहेगी? टूनी दाना ढूंढ रही थी कि अचानक आंधी ने जंगल को हिला दिया। पेड़ झुकने लगे और बारिश की बूंदें तेज हो गई। घोंसले में बच्चे डर से कांप रहे थे। उनकी नन्ही चीखें हवा में गूंज रही थी। माँ, ये आंधी हमें ले जाएगी। चुप रहो, माँ आएगी। तभी कालिया और गौरी की नापाक परछाई दिखी।
उन्होंने हवा का फायदा उठाया और टूनी के घोंसले को टहनी दर टहनी तोड़ दिया। गौरी देखो, उनका घर गिर गया। अब रोएंगे बच्चे और टूनी हार मानेगी। घोंसला नीचे गिरा और बच्चे पेड़ की जड़ों के पास बिखर गए। कालिया और गौरी हंसते हुए भाग गए, लेकिन उनकी हंसी हवा में गूंजती रही। क्या टूनी अपने बच्चों तक पहुंच पाएगी या आंधी उनका अंत कर देगी? घोंसला टूटने के बाद छोटू, सबसे बड़े भाई, ने अपने छोटे भाइयों को संभाला। बारिश की बूंदें उनकी नन्ही आंखों को भिगो रही थी और ठंड उन्हें कपा रही थी। मोटू, गोलू, तुम पेड़ के नीचे रहो, मैं माँ को बुला कर लाता हूँ। लेकिन भैया, तू भीग जाएगा, हमें अकेला मत छोड़ो। माँ को बताना जरूरी है, मैं जल्दी लौटूंगा। छोटू रोते हुए बारिश में उड़ा, लेकिन आंधी और बारिश ने उसे रास्ता भटक दिया। उसकी नन्ही टांगे थक रही थी और भूख उसे परेशान कर रही थी। उसकी प्यारी आंखों में माँ की तलाश थी। तभी एक सुनसान पेड़ के नीचे एक चमकता सेब दिखा, एक जादुई सेब जिसकी खूबसूरती में एक गहरा राज छिपा था। क्या ये उसकी भूख को शांत करेगा या कुछ और? छोटू का छोटा शरीर बारिश और भूख से थक चुका था। उसकी आंखें उस चमकते सेब पर अटक गई जो पेड़ की ऊंची डाल पर लटक रही थी। उसकी लाल रंग और मीठी खुशबू ने उसे अपनी ओर खींच लिया, जैसे कोई जादू उसे बुला रहा हो। हवा में ठंडक थी और पेड़ की जड़ों से काला धुआं धीरे धीरे निकल रहा था, जो उसे डराने लगा। लेकिन भूख ने उसे अंधा कर दिया। बस एक काट लूंगा, मेरी भूख चली जाएगी, फिर माँ को ढूंढूंगा। माँ मुझसे नाराज नहीं होगी, वो मुझे माफ कर देगी। उसने मुश्किल से पेड़ पर चढ़ाई की। उसके नन्हे पंजे फिसल रहे थे और बारिश की बूंदें उसे और थका रही थी। सेब तोड़ते ही एक अजीब रोशनी फैली और हवा में एक तेज हंसी गूंजी जो जंगल में फैल गई। छोटू ने सेब का एक टुकड़ा मुंह में डाला। मिठास ने उसकी थकान को एक पल के लिए भुला दिया, लेकिन अचानक सेब से काला साया निकला और उसे जकड़ लिया, जैसे कोई अदृश्य रस्सी उसे बांध रही हो। ये क्या है? माँ, मुझे बचाओ, मैंने गलती कर दी। साया ने उसकी आवाज रोक दी। उसकी आंखों के सामने माँ और भाइयों का चेहरा दिखा, फिर धुंधला सा हो गया। जमीन पर गिरते हुए उसने आखिरी बार माँ को पुकारा, माँ, और उसकी सांसें रुक गई। पेड़ के जड़ों से एक अजीब आवाज आई, जो ये सेब खाएगा वो मेरा हो जाएगा। गौरी देखो, हमारा जाल काम कर गया। इससे उस बच्चे को हमारा गुलाम बना देगा। हाँ कालिया, इस सेब का जादू टूनी की मोहब्बत तोड़ देगा। उसके रोने की आवाज हमारी जीत होगी। क्या ये सेब छोटू को हमेशा के लिए ले जाएगा या टूनी की मोहब्बत इसे तोड़ पाएगी? जंगल की सांसें थम गई थी और एक नई जंग शुरू होने वाली थी। टूनी मोटू और गोलू के पास पहुंची, लेकिन छोटू का ना होना उसके दिल को तोड़ रहा था। बारिश रुक गई थी, लेकिन उसकी आंखों से आंसू नहीं रुक रहे थे। पेड़ की जड़ों के पास बैठे मोटू और गोलू की हालत देखकर उसका गला भर आया। हवा में एक गहरी चुप्पी थी जो उसके डर को बढ़ा रही थी। मेरा छोटू कहाँ चला गया? मैंने उसे अकेला छोड़ा, मैंने उसकी हिम्मत को हल्का समझा। माँ, भैया माँ को बुलाने गया था, वो लौटेगा ना? मैंने उसे रोकना चाहिए था। माँ, हमें भी भूख लगी है, और भैया, क्या वो हमें छोड़ गया? टूनी ने बच्चों को गले लगाया, लेकिन उसका मन छोटू की चिंता में डूबा था। उसकी आंखों में पछतावा था, जैसे वो खुद को दोष दे रही हो। तभी रानी चिड़िया वहां आई। उसकी गुलाबी चमक में एक नरम शक्ति थी जो टूनी को थोड़ा चैन दे रही थी। टूनी, छोटू को ढूंढना होगा, उसकी जान अभी बची है। मैं उसे महसूस कर सकती हूँ, मैं तुम्हारी मदद करूँगी। अरे रो मत, मिट्टू चाचा और रानी चाची मिलकर छोटू को लाएंगे। वो मेरा दोस्त है, मैं उसे नहीं छोड़ूंगा। लेकिन क्या वे छोटू को उस जादुई सेब के जाल से बचा पाएंगे या ये माँ का आखिरी आंसू होगा?
रानी चिड़िया ने एक पुराना गाना गाया जिसकी मीठी धुन जंगल में गूंज उठी। ये गाना एक चमकता रास्ता खोला जो पत्तों और ओस की बूंदों से चमक रहा था। रास्ता छोटू की ओर जाता था, लेकिन काले साए ने उसे घेर लिया था, जैसे कोई दीवार खड़ी कर दी गई हो। हवा में ठंडक थी जो दोस्तों के पंखों को हिलाने लगी। मेरा बेटा मेरे लिए सब कुछ है, मैं इस रास्ते पर चलूंगी, कुछ भी हो जाए। रास्ता चमके, साया हटे, मिट्टू का गाना अच्छा होगा, चलो दोस्तों, जीत हमारी होगी। ये रास्ता मुश्किलों से भरा है, जादुई सेब का जादू बहुत तेज है और कालिया की चालें हर कदम पर हमें आजमाएंगी, सावधान रहो। दोस्तों ने रास्ता शुरू किया, लेकिन हवा में कालिया की हंसी गूंज गई। साया उनके पंखों को पकड़ने लगा, जैसे कोई नजर ना आने वाली ताकत उन्हें रास्ते से भटकाना चाहती हो। टूनी की आंखों में आंसू थे, लेकिन उसका हौसला मजबूत था। रानी चिड़िया ने अपनी गुलाबी चमक से एक ढाल बनाई जो साया को थोड़ा पीछे धकेल रही थी। क्या ये रास्ता उन्हें छोटू तक ले जाएगा या साया उन्हें खा लेगा? जंगल की हर डाल उनकी सांसें रोक रही थी। रास्ते में साए ने टूनी को एक डरावना सपना दिखाया। उसकी आंखों के सामने छोटू का चेहरा पीला पड़ गया। उसकी सांसें रुक रही थी और वो माँ को पुकारते हुए गायब हो गया। सपने में कालिया और गौरी हंस रहे थे और टूनी की चीखें बेकार थी। नहीं, मेरा बेटा, मैं उसे नहीं खो सकती, ये सच नहीं हो सकता, मेरी मोहब्बत उसे बचा लेगी। टूनी, ये सपना है, अपनी मोहब्बत को याद करो, वो तुम्हारी सबसे बड़ी ताकत है। छोटू की जान तुम्हारी आवाज सुन रही है। साया, मेरे मजाक से डर, साया हट, माँ जीते, मिट्टू का गाना अच्छा होगा, चलो इस डर को भगाए। मिट्टू का गाना और रानी की शक्ति ने साया को कमजोर किया। टूनी ने गहरी सांस ली और अपने दिल से एक मीठा गाना गाया। मेरा बच्चा, मेरी जान, तू लौट आ मेरे पास, तेरा हर सपना मेरा सपना, तू मेरे साथ आ। उसकी आवाज हवा में फैल गई और साया का असर कम हो गया। रास्ता फिर चमकने लगा, लेकिन साया की आंखें अभी भी उन्हें देख रही थी। लेकिन साया और मजबूत हो रहा था। क्या वे इस जाल से निकल पाएंगे या ये सपना सच हो जाएगा? रास्ते के अंत में एक काला पेड़ दिखा जिसकी डालियां सूखी और टेढ़ी थी। उस पर जादुई सेब लटक रहे थे जिनकी चमक में एक अजीब साया छिपा था। छोटू जमीन पर पड़ा था, उसकी देह काले धागों से बंधी थी और साया उसे घेर रहा था, जैसे कोई भूत उसकी जान लेना चाहता हो। हवा में ठंडक थी जो जंगल को सन बना रही थी। गौरी, ये बच्चा हमारा गुलाम बनेगा, उसकी नन्ही जान हमारी ताकत होगी। हाँ कालिया, इस सेब का जादू टूनी की मोहब्बत तोड़ देगा, उसकी रोने की आवाज हमारी जीत होगी। मेरा छोटू, तुमने उसे छुआ, अब तुम्हें माफी मांगनी पड़ेगी, मैं तुम्हारी इस चाल को खत्म करूंगी। रानी चिड़िया ने अपनी गुलाबी चमक से एक रोशनी छोड़ी जो साया को थोड़ा पीछे धकेलने की कोशिश कर रही थी, लेकिन साया ने अपनी ताकत बढ़ा ली और पेड़ की जड़ों से एक तेज आवाज आई। मेरा शिकार मेरा है। कालिया और गौरी हंसते हुए पेड़ की डालियों पर कूदने लगे, जैसे वे इस खेल का मजा ले रहे हो। क्या रानी की रोशनी इस जादू को तोड़ पाएगी या छोटू हमेशा के लिए खो जाएगा? टूनी ने छोटू को गले लगाया, उसकी ठंडी देह को महसूस किया और उसका दिल टूट गया। उसकी आंखों से आंसुओं की धारा बह निकली जो जमीन पर गिरकर एक छोटा गड्ढा बना रही थी। उसकी मोहब्बत ने उसे हिम्मत दी और वो आंसुओं के साथ एक गाना गाने लगी। मेरा बच्चा, मेरी जान, तू लौट आ मेरे पास, तेरा हर सपना मेरा सपना, तू मेरे साथ आ। उसकी आवाज में दर्द और प्यार था जो जंगल में गूंज उठी। टूनी, तेरा प्यार ही इस जादू को तोड़ सकता है, अपने दिल से गाओ, छोटू की जान तेरी आवाज सुन रही है। जादू टूटे, बच्चा उठे, मिट्टू का गाना अच्छा होगा, चलो दोस्तों, जीत के लिए लड़े। टूनी का गाना
और रानी की चमक ने सेब के साए को कमजोर करना शुरू कर दिया। पेड़ के जड़ों से काला धुआं धीरे धीरे गायब होने लगा और छोटू की उंगलियां हिली। उसकी सांसें लौट रही थी, लेकिन साया अभी हार नहीं माना था। कालिया और गौरी चिल्लाए, नहीं, हमारा जादू खत्म नहीं होगा। क्या छोटू की जान लौट आएगी या साया का आखिरी वार सब खत्म कर देगा? साया कमजोर पड़ गया और छोटू की आंखें धीरे धीरे खुल गई। उसने माँ को देखा और उसकी कमजोर मुस्कान ने टूनी के दिल को गर्म कर दिया। बारिश की बूंदों की तरह उसके आंसू खुशी में बदल गए। जंगल में एक हल्की रोशनी फैल गई, जैसे प्रकृति भी इस जीत का जश्न मना रही हो। माँ, मैं ठीक हूँ। सॉरी, मैंने सेब खा लिया था, मुझे माफ कर दो। मेरा बेटा, तू मेरी जिंदगी है, तूने कुछ गलत नहीं किया, मैं तेरे साथ हूँ। जादू टूट गया, लेकिन कालिया और गौरी हार नहीं मानेंगे। उनकी चालें अभी खत्म नहीं हुई। जादू गया, जीत आई, मिट्टू का गाना अच्छा होगा, चलो जश्न मनाए। मिट्टू ने जीत का गाना गाया और बच्चे माँ के पंखों के नीचे छिप गए। लेकिन हवा में एक नई काली हलचल दिखी जो जंगल के कोने में गायब हो गई। कालिया और गौरी की आंखें गुस्से से चमक रही थी। क्या ये नई चाल की शुरुआत है या जंगल की ये जीत थोड़े समय की होगी? जंगल फिर चहक उठा। सूरज की किरणें पत्तियों पर नाच रही थी और हवा में ताजगी फैल गई थी। बच्चे माँ के साथ खेल रहे थे। उनकी नन्ही हंसी जंगल को जिंदा कर रही थी। मिट्टू तोता एक डाल पर खड़ा होकर नए गाने बना रहा था और उसकी मस्ती बच्चों को हंसा रही थी। माँ, हम फिर उड़ेंगे, अब कोई डर नहीं है ना? मिट्टू चाचा, नाच दिखाओ, हम भी सीखेंगे। जंगल हड़ा, जादू गया, मिट्टू का गाना अच्छा होगा, चलो दोस्तों नाचे और गाएं। सावधान रहो, कालिया की चालें खत्म नहीं हुई, उनकी नफरत अभी भी हवा में है। मेरे बच्चे अब सुरक्षित हैं, लेकिन छोटू का डर मेरे दिल में है, हम तैयार रहेंगे। टूनी ने छोटू को गले लगाया और उसकी आंखों में नई हिम्मत चमक रही थी। लेकिन जंगल के अंधेरे कोने में एक काली परछाई हिली जो चुपचाप गायब हो गई। क्या जंगल की ये खुशी बनी रहेगी या एक नया खतरा सामने आएगा? जंगल के अंधेरे कोने में कालिया और गौरी अपने हार से नाराज बैठे थे। उनकी आंखों में बदला लेने की आग जल रही थी और हवा में उनकी चाल की बू फैल रही थी। पेड़ के जड़ों के पास एक नया काला पत्थर चमक रहा था जिसे वे छू रहे थे। गौरी, हम फिर हार गए। टूनी की मोहब्बत ने हमें हरा दिया, अब क्या करें? चुप रह कालिया, मैं इस काले पत्थर से नया जादू करूंगी जो टूनी को तोड़ेगा। उसकी खुशी हमारा बदला होगी। तभी मिट्टू तोता वहां पहुंच गया अपनी मस्त मुस्कान के साथ। उसने उनकी बात सुनी और चिल्लाया, अरे तुम्हारी चालें मेरे गाने से डरेंगी, टूनी को मैं बचाऊंगा। ये मिट्टू फिर आ गया, गौरी इसे पकड़। भाग जा मिट्टू, तेरा गाना इस पर काम नहीं करेगा। टूनी की मोहब्बत और रानी की शक्ति ने जंगल को बचाया। बच्चों की चहक फिर गूंज गई और दोस्तों ने एक दूसरे का पंख थामा। लेकिन कालिया और गौरी का नया पत्थर एक अजीब रोशनी के साथ चमक उठा। क्या टूनी और उसके दोस्त इस नए मुसीबत को हरा पाएंगे? ये तो वक्त ही बताएगा। अरे जंगल के दोस्तों की तरह आप भी इस साहसिक सफर का हिस्सा बनिए। चिंटू और टूनी की अगली रोमांचक कहानी जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। बस नीचे दिए सब्सक्राइब बटन को दबाइए, बेल आइकन को चटकाइए और हर नए रहस्यमय तारे की कहानी सबसे पहले पाइए। आपका साथ ही हमारी कहानियों को चमक देता है। तो तैयार है ना? अभी सब्सक्राइब करें और जंगल के अगले रोमांच में हमारे साथ उड़ान भरें।